My dear students, good morning to everybody. Today we know that all the world is suffering from a very difficult situation. We know that it is very difficult to teach without a student, but I will try my level best to teach you which is possible. Today we are going to read the first poem from Flamingo, My Mother at 66 by Kamala Das. The very first poem, it is the only poem in your syllabus which is composed by an Indian poetess. Kamala Das was born in Malabar, Kerala. She is a very sensitive writer and she had a magical power to capture the complexities and subtleties of human relationship. In this poem, My Mother at 66, Kamala Das has highlighted the complexities, subtleties, and orthodox of human relationship. As you know, the relation between mother and child is unparalleled. There is no relation which can be compared with a mother. The fear of losing her mother or the fear from separation from her old age mother was the childhood fear of the poetess, which used to haunt her. Once the poetess was going to Cochin airport to catch her flight. Probably she was going abroad. Her old age mother was going with her to see of her. The fear of losing her mother or the fear of separation from her old age mother was the childhood fear of the poetess. But when she was going abroad at Cochin airport, the greatest fear of the poetess was that she wouldn't be able to see her mother when she would return from abroad. There is no full stop in the entire poem. इस पूरे पोएम की सबसे पहले जो सबसे बड़ी खासियत है कि पूरे पोएम में एक भी फुल स्टॉप नहीं है, जो इंडिकेट करती है कि कवित्री कमला दास की भावनाएं जो है वो अधूरी रह गई है। सबसे पहले हम लोग इस पोएम के सेंट्रल आइडिया को देखेंगे, थीम को, मेन थीम को और मैसेज। आज के वीडियो में हम लोग इस तीन चीज को देखेंगे। तो सबसे पहले देखें कि कमला दास ने माय मदर एट 66 में हम लोगों के सामने एक बहुत बड़ा मोरल क्वेश्चन एराइज की है। एजिंग इज ए नेचुरल प्रोसेस, उम्र का बढ़ना एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। हैव यू एवर थिंक व्हाट आवर एल्डरली पेरेंट्स एक्सपेक्ट फ्रॉम अस? क्या हम कभी सोचते हैं कि हमारे वृद्ध माता पिता हमसे क्या उम्मीद करते हैं और हम उनकी उम्मीदों पर इतने खरे उतरते हैं? ध्यान से सेंट्रल आइडिया को देखिए, इसमें मैक्सिमम क्वेश्चंस के आंसर छुपे हुए हैं। एजिंग इज ए नेचुरल प्रोसेस, एजिंग मीन्स उम्र का बढ़ना, वृद्धावस्था एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। द मेन थीम ऑफ द पोएम इज फिलियल रिलेशन, इस पोएम का जो मेन थीम है दैट इज द फिलियल रिलेशन। फिलियल रिलेशन बोलते हैं स्वजनों से लगाव, बच्चों का अपने माता पिता से और माता पिता का बच्चों से जो लगाव होता है दैट इज फिलियल रिलेशन। द पोएम हाईलाइट्स
The complexity, complex से बड़ा complexity, जटिल से जटिलताएं, and orthodox, विरोधाभास of human relations की, एक कविता मानवीय संबंधों की जटिलता और विरोधाभास का वर्णन करती। Once the poetess was going to Kochi airport to catch her flight. Where the poetess was going and why? The poetess Kamala Das was going to Kochi airport to catch her flight. Probably she was going airport. संभवतः वह विदेश जा रही थी। Her old age mother was going with her. Was going with her? Her old age mother was going with her to see off her. Why her old age mother was going with her? To see off her. उनकी वृद्ध माँ उनके साथ उन्हें छोड़ने के लिए जा रही थी। The miserable health condition of her mother was a matter of great concern for the poetess. उनकी माँ की गिरती हुई स्वास्थ्य की स्थिति, दयनीय स्वास्थ्य की स्थिति कवित्री के लिए चिंता का सबसे बड़ा कारण थी। बचपन से ही कवित्री देखते आ रही थी अपने माँ के मिजरेबल हेल्थ कंडीशन को। एज सून एज द पोएटेस सॉ द मिजरेबल हेल्थ कंडीशन ऑफ हर मदर शी बिकेम एक्सट्रीमली सैड। जब भी कवित्री अपनी माँ के दयनीय स्वास्थ्य को देखती है वो अत्यधिक उदास हो जाती है। द फियर ऑफ लूजिंग हर मदर और सेपरेशन फ्रॉम हर ओल्ड एज मदर वॉज द चाइल्डहुड फियर ऑफ द पोएटेस। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, व्हाट वॉज द चाइल्डहुड फियर ऑफ द पोएटेस? तो द फियर ऑफ लूजिंग हर मदर, अपने माँ को खोने का, माँ से बिछड़ने का जो डर था, एक कवित्री का बचपन का डर था जो हमेशा उनका पीछा किया करती थी। उनके माँ उनके बगल में बैठी हुई थी, उनकी हेल्थ कंडीशन बहुत ही मिजरेबल थी। सिवाज डोजू ओपन माउथ, पोएम में वर्ड आया है डोज ओपन माउथ, हर फेस एसेन लाइक That of a corpse. ओ बगल में बैठी हुई थी, स्लाइट स्लिप डोजिंग कर रही थी, टू टेक स्लाइट स्लिप, हर फेस एसिन लाइक, हर फेस वाज लुकिंग जस्ट लाइक एश, रात के रंग की तरह विवर्ण लग रही थी। दैट ऑफ ए कॉर्प्स, वह डेड बॉडी की तरह लग रही थी। कवित्री को बार बार लग रहा था कि अब उनकी माँ अधिक समय तक जिंदा नहीं रह पाएगी। The thought that यह विचार, the thought that her mother would not live long had made the poetess restless. यह विचार कि उनकी माँ अब अधिक समय तक जीवित नहीं रह पाएगी, इस विचार ने कवित्री को बेचैन कर दिया। So to change her mood, अपने माइंड को वहां से डेविएट करने के लिए, she wanted to put that thought away. इस विचार को कवित्री मन से बाहर निकालना चाहती थी। What she did to put that thought away? She looked out of the window of her car. अब यहां पर हम लोग देखें कि which thought the poetess wanted to put away and why? किस विचार को कवित्री मन से बाहर निकालना चाहती थी और क्यों? And what she did to put that thought away? और उस विचार को मन से बाहर निकालने के लिए वो क्या की? तो the thought that her mother would not live long, यह विचार कि उनकी माँ अब अधिक समय तक जिंदा नहीं रह पाएगी, had made the poetess restless. इस विचार ने कवित्री को बेचैन कर दिया था। So to change her mood, अपने मन को वहां से डेविएट करने के लिए, she wanted to put that thought away. इस विचार को वो मन से बाहर निकालना चाहती थी। What she did to put that thought away? इस विचार को मन से बाहर निकालने के लिए क्या की? She
looked out of the window of her car. कार की खिड़की से बाहर देखती। जहां दो चीजों को नोटिस करती है, what did she notice? When she looked out of the window of her car, तो दो चीजों को नोटिस करती है। She noticed young trees were sprouting. सबसे पहले वो नोटिस करती है कि young trees were sprouting. The word sprouting means running behind, पीछे की ओर भाग रहे थे। As we know, when we travel by bus, car, train or any vehicles, the object seems running behind us due to law of motion. As we know, कि जब भी हम लोग किसी भी वाहन से यात्रा करते हैं, तो वस्तुएं तेजी से पीछे की ओर भागती हुई प्रतीत होती है। रियली वो भागती हुई है ड्यू टू लॉ ऑफ मोशन, गति के नियम के अनुसार। लेकिन यहां पर कमला दास को, पोएटिस को, न्यूटन के लॉ ऑफ मोशन से कोई मतलब नहीं था। इसको अपने इमेज में लाती है कि टाइम हैज पास्ट वेरी फास्ट, कि समय कितना तेजी से गुजर चुका था और उनकी मां हर चीज को खोकर और आज मौत के कगार पर पहुंच चुकी थी। दूसरा क्या नोटिस करती है, मेरी चिल्ड्रेन स्पाइलिंग आउट कमिंग आउट ऑफ दियर होम्स, प्रसन्नचित मुद्रा में बच्चे घरों से बाहर निकल रहे थे। इसको इमेज में क्यों लाती है, अब यहां पर देखें तो हियर द पोएटेस हैज ब्रॉट आउट द इमेज ऑफ मेरी चिल्ड्रेन कमिंग आउट और स्पाइलिंग आउट ऑफ दियर होम्स टू कंपेयर एंड कंट्रास्ट बिटवीन द यंग इनर्जेटिक चिल्ड्रेन एंड हर ओल्ड एज मदर। मेरी चिल्ड्रेन कमिंग आउट ऑफ दियर होम्स वर द सिंबल ऑफ लाइफ एंड एनर्जी, व्हाइल हर मदर हैड ऑलरेडी लॉस्ट। प्रसन्नचित मुद्रा में जो बच्चे घरों से बाहर निकल रहे थे, उनके अंदर जीवन और ऊर्जा का संचार हो रहा था, जबकि उनकी मां इन दोनों चीजों को ऑलरेडी खो चुकी थी। तो द पोएटेस हैड ब्रॉट आउट द इमेज ऑफ मेरी चिल्ड्रेन स्माइलिंग आउट ऑफ दियर होम्स टू कंपेयर एंड कंट्रास्ट, तुलना और विरोधाभास के लिए। इसके किसके बीच, बिटवीन द यंग एनर्जेटिक चिल्ड्रेन एंड हर ओल्ड एज मदर, युवा ऊर्जावान बच्चे और अपने वृद्ध मां के बीच कंपेयर करती है। एज वी नो, जैसा कि हम जानते हैं, नेचर का रूल है कि जब भी दो बेमेल चीजों में कंपैरिजन होती तो हमेशा दर्द बढ़ जाते हैं। एक तरफ वो युवा ऊर्जावान बच्चे थे जहां जीवन और ऊर्जा के संचार हो रहे थे, तो दूसरी ओर उनकी वृद्ध मां थी जो मौत के कगार पर पहुंच चुकी थी। इसलिए कवित्री जब यहां कंपेयर करती है यंग एनर्जेटिक चिल्ड्रेन और अपने ओल्ड एज मदर के बीच, तो उनके दर्द और भी बढ़ जाते हैं, विच इनहांस हर पेन। जब कोची एयरपोर्ट पर कवित्री पहुंच जाती है, द एरोप्लेन वाज अबाउट टू फ्लाई, जब एरोप्लेन उड़ने ही वाली थी, तो फिर से कवित्री एक बार अपने मां की ओर देखती। एट कोचिन एयरपोर्ट द पोएटेस लुक्ड अगेन एट हर मदर हु वाज लुकिंग एज लस्टरलेस एज लेट विंटर्स मून, एज लस्टरलेस एज लेट विंटर्स मून। अब यहां पर द पोएटेस हैड यूज्ड द लिटरेरी डिवाइस सिमिली, यहां पर कवित्री ने लिटरेरी डिवाइस सिमिली का प्रयोग किया है, जिसमें कंपैरिजन किया गया है उनके मां के चेहरे का लेट विंटर मून से। क्या दोनों में सिमिलरिटी है, तो ड्यूरिंग द लेट विंटर सीजन द मून सीम्स डल और डिम ड्यू टू फॉग और मिस्ट, जाड़े के उत्तरार्ध में जिस तरह से चंद्रमा की रोशनी धूंध या कुहासे के कारण फीकी पड़ जाती है, धूमिल हो जाती है, सिमिलरली द फेस ऑफ द पोएटिस मदर वाज लुकिंग लस्टरलेस, लस्टरलेस चमक,
लस्टरलेस, चमकहीन लग रही थी ड्यू टू हर ओल्ड एज एंड इलनेस. दैट्स व्हाई द पोएटेस हैज कंपेयर हर मदर्स फेस विद द लेट विंटर मून. ऐसे हम लोग लिखेंगे ड्यूरिंग द लेट विंटर सीजन द मून सीम्स डल और डिम ड्यू टू फॉग और मिस्ट. सिमिलरली द फेस ऑफ द पोएटेस मदर वाज लुकिंग लस्टरलेस ड्यू टू हर ओल्ड एज एंड इलनेस. दैट्स व्हाई मदर कैन कंपेयर टू लेट विंटर्स मून. पहले आप लोगों को बताया कि कवित्री का व्हाट वाज द चाइल्डहुड फियर ऑफ द पोएटेस. तो द चाइल्डहुड फियर ऑफ द पोएटेस वाज द फियर ऑफ लूजिंग हर मदर और द फियर फ्रॉम सेपरेशन फ्रॉम हर ओल्ड एज मदर. बट एट कोचीन एयरपोर्ट व्हाट वाज द ग्रेटेस्ट फियर ऑफ द पोएटेस एट कोचीन एयरपोर्ट. लेकिन कोचीन एयरपोर्ट पर कवित्री का सबसे बड़ा डर क्या हो गया था. सी वुड नॉट बी एबल टू सी हर मदर फेन सी वुड रिटर्न फ्रॉम एब्रोड. कि जब वह विदेश से लौट कर आएगी तो शायद इस बार अपनी मां से मिल नहीं पाएगा. बट सी हीड हर फियर इन हर सेल्फ. लेकिन उस डर को कवित्री अपने ही अंदर छुपा लेती. Why the poetess hid her fear in herself? Because she didn't want to worry her old age mother. क्योंकि वह अपनी वृद्ध माँ को और परेशान करना नहीं चाहती थी. What she did to hide her fear? क्या की उस डर को छुपाने के लिए. She wore a smile on her face. कवित्री अपने चेहरे पर मुस्कुराहट लाती है और अपनी मां को कंसोल करती है कि सी यू सून अम्मा. सी यू सून अम्मा कि अम्मा मैं आपसे शीघ्र ही मिलूंगी. बट हर पार्टी वर्ड्स दिस वर द पार्टी वर्ड्स ऑफ द पोएटेस एट कोचीन एयरपोर्ट. एक कवित्री के कोचीन एयरपोर्ट पर विदा होते समय के शब्द थे. अपनी मां को कंसोल करती है कि अम्मा मैं आपसे शीघ्र ही मिलूंगी और चेहरे पर मुस्कुराहट लाती है. लेकिन कवित्री के विदा होते समय के शब्द और उनकी मुस्कुराहट बोथ वर फेक और आर्टिफिशियल दोनों नकली थे. व्हाई बिकॉज इन वार्डली सी वाज अफ्रेड. क्योंकि वो अंदर से डरी हुई थी. तो यही एक बहुत बड़ी ऑर्थोडॉक्स है. बहुत बार ऐसी परिस्थितियां आती हैं जब हम अंदर से रोना चाहते हैं लेकिन सर्कमस्टांसेस उनको कंपेल करती है चेहरे पर मुस्कुराहट लाने के लिए. लेकिन अगर जो वो मुस्कुराहट होगी तो कभी भी नेचुरल नहीं होगी. वो हमेशा आर्टिफिशियल ही होगी. तो व्हाई द पोएटेस पार्टिंग वर्ड्स एंड अ स्माइल वर फेक और आर्टिफिशियल. बिकॉज इन वार्डली सी वाज अफ्रेड. अंदर से वो डरी हुई थी. व्हाट वाज हर फियर दैट सी not be able to see her mother. Fails she would return from abroad. और उसी a smile and a smile and a smile पर poem को poetess end करती है और हम लोगों को इस poem से एक बहुत बड़ा message दी है कि aging एक natural process है. और so we should love and respect the emotion of our old age parents and we shouldn't hurt their feelings. तो poem का main theme हम लोगों ने देखा है यहाँ से. What is the main theme? तो the main theme of the poem is filial relation. अगर 2 marks में question पूछा जाए तो एक line और हम लोग आगे बढ़ाएंगे कि the poem highlights the complexity and orthodox of human relationship. 1 mark में the answer would be filial relation. What is the main theme of the poem? So that is filial relation or human relationship. अब केवल हम अगर central idea से देखें तो how many questions arise there? First of all, what is the main theme of the poem? Where the poetess was going and why? Who was going with the poetess and why? What was the matter of great concern for the poetess? When did the poetess become extremely
shared. What was the childhood fear of the poetess? Next, fix how the poetess wanted to put away and why, and what she did to put that thought away. What did the poetess notice when she looked out of the window of her car? Next, why the young trees were described as tiny? Next, why has the poetess brought out the image of many children aspiring out of their homes? Why mother bean? Next, why mother bean compared to late winter's moon? Next, what was the greatest fear of the poetess at Kochi airport? Why did she hide her fear, and what she did to hide her fear? And finally, why the poetess' smile was fake or artificial? बच्चों, इस पोएम से माय मदर एट 66 से कमला दास ने जो हम लोगों को मैसेज दी है, जिसमें हम लोग फर्स्ट लाइन को कॉपी करेंगे, जो मैसेज है पोएम का, अंडरलाइन मैसेज, दैट इज एजिंग इज ए नेचुरल प्रोसेस. एजिंग इज ए नेचुरल प्रोसेस, की उम्र का बढ़ना, वृद्धावस्था एक स्वाभाविक प्रक्रिया है. सो वी शुड लव एंड रेस्पेक्ट, वी शुड लव एंड रेस्पेक्ट द इमोशंस ऑफ Our old age parents. इसलिए हमें अपने वृद्ध माता पिता की भावनाओं का सम्मान करना चाहिए. And we shouldn't hurt their feelings. और हमें उनकी भावनाओं पर कभी चोट नहीं पहुंचाना चाहिए. We shouldn't hurt their फीलिंग्स, उनकी भावनाओं पर हमें कभी चोट नहीं पहुंचानी चाहिए. वी शुड ट्राई अवर लेबर बेस्ट, ट्राई अवर लेबर बेस्ट टू कम अप टू दियर एक्सपेक्टेशंस. हमें उनकी उम्मीदों पर खरे उतरने का हर संभव प्रयास करना चाहिए. अब हम लोग अगले वीडियो में पोएम को लाइन बाय लाइन बोर्ड पर लिख करके उसका इनर आउटर मीनिंग और एक्सप्लेनेशन को हम लोग देखेंगे. अगर किसी के पास बुक नहीं भी होगी, मैं जानता हूं कि आप सबके पास बुक नहीं है, फिर भी जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. मैं एक एक लाइन को यहां पर लिखूंगा नेक्स्ट वीडियो में और उसको क्लियर करूंगा. थैंक यू.